وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ عقیدہ منہج کے اس درس میں ہم شریک ہیں. گزشتہ درسوں میں ایک بات ہمارے ساتھ تھی کہ اس دعوے کی تردید کی باتیں بتائی گئیں جس میں یہ دعویٰ تھا کہ احمد الرفائی ان کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ قبر سے نکلا صلی اللہ علیہ وسلم اور انہوں نے اس ہاتھ پر بیعت کیا یعنی اس ہاتھ کو چوما. تو یہ چیزیں تھی جس کا جواب مختلف علماء کی اس میں دلائل کی روشنی میں دیا گیا. اس کے بعد آخر میں اس بحث کو ختم کرتے ہوئے یہاں کچھ باتیں لکھی گئی ہیں کہ الشیخ حمود بن عبد اللہ التویجری رحمہ اللہ نے یہ جو جماعتیں ہیں ان کے بارے میں ایک بڑی عمدہ اور اس موضوع پر بڑی انوکھی کتاب لکھی ہے. تو ہم علماء کو خاص کر چاہیے کہ یہ کتاب ہم پڑھیں تاکہ معلوم ہو کہ کہاں کہاں اچھائیاں ہیں, کیا کیا خرابیاں ہیں, کیسے اس میں کیا چیزیں ہیں, ساری معلومات ہم کو حاصل ہو. انہوں نے اس میں اس جماعت کی کتابوں کی روشنی میں اس کی حقیقت اور اس کی تردید اور اسی جماعت میں رہنے والے بعض گواہوں کے متعلق سے ان کے قائدین کے عقائد اور پیروکاروں کے ساتھ خاص مواقف جو حاصل ہوئے ان تمام باتوں کو جمع کیا ہے. یہ کتاب ہے باقاعدہ طبع شدہ ہے, القول البلیغ فی التحذیر من جماعت التبلیغ, القول البلیغ فی التحذیر من جماعت التبلیغ. بہت عمدہ کتاب ہے تو اس کتاب کو پڑھنا چاہیے تاکہ ساری باتیں ہمارے سمجھ میں آئیں. اور تصوف کے جو چار سلسلے ہیں وہ ساری باتیں یہاں گزشتہ دنوں سے گزشتہ دروس سے ہم نے ساری باتیں سنی کہ ان کے عقائد ان کے نظریات اور تعلیمات جو کچھ بھی باتیں تھیں ساری باتیں ہم نے سنی جو یہ چار طرق میں سے جیسے کہتے ہیں چاہے وہ نقشبندیہ ہو چاہے چشتیہ ہو اور اسی طرح قادریہ ہو اور سہروردیہ ہو یہ چار طرق ہیں جو مشہور ہیں جس کی طرف لوگ اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں اور قابل فخر بھی سمجھتے ہیں اس سے قطع نظر کہ وہ ان عقائد پر غور و فکر کریں. اسی طرح بہت سارے لوگوں نے اور بھی کتابیں اس موضوع پر لکھی ہیں جیسے ڈاکٹر تقی الدین رحمہ اللہ نے اپنی کتاب السراج المنیر فی تنبیہ جماعت التبلیغ علی اخطائہم ان کے تعلق سے انہوں نے ایک کتاب لکھی. تو بہت سارے لوگوں نے جب ان کتابوں کو پڑھا تو ان کے سامنے حقیقت واضح ہو گئی اور وہ سمجھ گئے کہ کہاں کہاں عقائد کی غلطیاں ہیں, کیسے اس سے ہم کو دور رہا جائے. تو ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ جتنے فرقے ہیں یہ بہت ساری باتیں تو کرتے ہیں لیکن توحید پر جتنی بات کرنی چاہیے وہ بات نہیں کرتے, توحید کو اتنا اہتمام نہیں دیتے ہیں. اور ترہ امتیاز یہ ہے, اس پر ظلم یہ ہے کہ جو لوگ توحید کی دعوت دیتے ہیں ان سے نفرت کرتے ہیں, ان سے دشمنی کا آغاز کرتے ہیں. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی جو زندگی ہے اس ساری زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی دعوت دیتے رہے, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون تملک العرب والعجم,
लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो, अरब व अजम के मालिक हो जाओगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही। बाद में चलकर जब मदीना आए, चाहे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीद की दावत वहाँ मक्के के बाज़ारों में हो, सूक़ उकाज में, सूक़ दुलमजन्ना में, और जहाँ जहाँ चंद हाजी जमा हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जा रहे हैं और उनको तौहीद की दावत दे रहे हैं। और इसी तरह जो लोग इन लोगों के साथ हैं, उन लोगों से कहते हैं कि अगर ये वाकई इतने ही मुखलिस हैं तो इनसे हम कहते हैं कि ऐसा करें, आप अपने मुत्तबईन को शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह की जो किताब है किताबुत तौहीद, उसको पढ़ाएं, या अपने जमात में जितने नौजवान हैं उसमें वो किताब तकसीम करें ताकि तौहीद की आबियारी उनके अंदर हो, और फिर इस पर, इस गुजारिश पर उनका रद्द अमल देखे जाए कि कैसे उसका रद्द अमल करते हैं, उनके सारे हुस्न अखलाक संगदिली में बदल जाएंगे, उनकी दोस्ती नफरत अदावत दुश्मनी में बदल जाएगी, तो मामला बेनकाब हो जाएगा। तो हम यही कहते हैं कि तौहीद की बात करें, तौहीद पर तवज्जो दें, लोगों को तौहीद परस्त बनाएं। जिस कोशिश और मेहनत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तदाई ज़माने में की है मक्के मुकर्रमा की उस ज़िंदगी में, अपने मुत्तबईन को, अपने अतराफ मौजूद नौजवानों को तौहीद समझाएं। तलाफतुल उसूल, किताबुत तौहीद, अल-क़वाइदुल अरबा, उसूलुस सित्ता, ये सारी बातें लोगों को पढ़ाएं। मसाइलुल जाहिलिया, ये सारी शेख मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह की जो किताबें हैं उन किताबों से लोगों को आशना कराएं। तो दियार सऊदिया के जो मुफ्ती हैं, इस्लामी उमूर के जो सदर शेख मोहम्मद बिन इब्राहिम आर शेख रहमतुल्लाह, उनके बाद फतावा में करते हैं कि इस जमीयत यानी इस्लामी, ये जो जमीयत है, ये जमीयत के ताल्लुक से उन्होंने बताया कि इनको चाहिए कि ये तौहीद की दावत दें, और ये जो दावत चल रही है बिदात की, गुमराही की, कबर परस्ती की, इस दावत से वो रुक जाएं और लोगों को शिर्क से बचाएं, ये उनके लिए ज़रूरी है। तो रहा हमारी बात, जो हम लोग पहले तौहीद पर ध्यान देते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व ताला ने हमें बेनियाज कर दिया है। हमारे पास अल्लाह ताला की किताब है या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सुन्नतें मौजूद हैं, और हमारे पास अहलुस्सुन्ना वल जमा का रास्ता है, सलफ सालहीन का रास्ता है, और हम उसी की इत्तिबा करते हैं, और हमें इसके दोनों के होते हुए किसी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हक के मिल जाने के बाद गुमराही की बका नहीं होती है, गुमराही का कोई रास्ता हमें नहीं चाहिए। तो बरकैफ ये चंद बातें थी जो इस ताल्लुक से बहुत ज़रूरी थी, जो हमने आपके सामने रख दिया है। तो इसके बारे में लोगों को चाहिए कि और पढ़ें, इन पर लिखी गई किताबों को पढ़ें ताकि उनसे आगाही हासिल कर सकें। तो जैसे बहुत सारी बातें और भी यहाँ लिखी गई हैं, तो इंशाल्लाह हम आगे से आगे बढ़कर कुछ और बातें आज की इस दर्स में लेंगे। एक सवाल था, क्या ये जमातें उन तमाम फ़िरक़ों में शामिल हैं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बस एक ही जमात की गारंटी दी है जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की पूरी तरीके से पाबंद हो। ये हालात के हिसाब से बदलती जाती है। अगर हम देखेंगे कोई जमात ऐसी है जो खालिस किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की तरफ बुलाती है तो हम उसे फ़िरक़े नाजिया कहेंगे, लेकिन कोई जमात ऐसी है जो तौहीद से नफरत करती है, तौहीद की तरफ बुलाती नहीं है, और आदमी से कहती है कि तुम अपने शिर्क पर जमे रहो, बिदातों में बिदातों से चिमटे रहो, फिर भी तुम मुसलमान हो, तो उनके ताल्लुक से हम नहीं कह सकते हैं कि वो फ़िरक़े नाजिया में शामिल हैं। तो इसी तरह एक सवाल हमारे साथ यहाँ इनका था, इंशाअल्लाह उस सवाल को हम पढ़ लेते हैं।
तो बड़ी लंबी बहस इनकी है बाज़ सवालात के जवाब में, तो हमने चाहा कि इस किताब को जहाँ तक हो सके मुख्तसर करें ताकि सारी बातें हमारी समझ में आ सके और सही अकीदा और सही मनहज की तरफ हमारी रहनुमाई मिल सके। तो इस सिलसिले में एक लंबी बहस इन्होंने की है, तो सवाल क्या था एक मरतबा हम सवाल को देख लेते हैं। तो यहाँ एक सवाल इनका ये था कि क्या अपने आप को सलफ़ी कहने वाला भी उस जमात में शामिल हो जाता है जो ग्रोहबंदी जिसे कहते हैं, एक आदमी अपने आप के नाम के साथ सलफ़ी लिख लेता है, तो क्या उसे भी ये कहेंगे कि वो ऐसा है जैसे हिस्ब यानी किसी जमात के साथ वो मिला हुआ है, क्या वाकई ऐसा है? तो इस सिलसिले में हिस्ब जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी कहा है, अरबी ज़बान में इसका माना है इकट्ठा होना। इकट्ठा होना कभी ज़ाहरी तौर भी होता है, कभी मानवी तौर से भी होता है, यानी एक फिक्र पर बहुत सारे लोगों का जमा हो जाना, अहज़ाब यानी बहुत सारी जमातें एक आइडियालॉजी पर जमा हो जाती हैं, बहुत सारी पार्टियां एक आइडियालॉजी एक फिक्र पर जमा हो जाती हैं, इसी को ग्रोह या पार्टी या जत्थेबाजी कहते हैं। उनकी ख्वाहिशात एक होते हैं, मकासद एक होते हैं, रुझानात एक होते हैं और आमाल में एकसानियत पाई जाती है, इसी को हज़्ब कहा जाता है, हिज़्ब, और उसकी जमा अहज़ाब आती है। और इस तरह की किसी नज़रिए के हामिल को किसी पार्टी की तरफ अगर कोई अपने आप को मंसूब करता है तो उसे हिज़्बी कहा जाता है, यानी ख़ास किसी पार्टी की तरफ मंसूब है। जैसे अल्लाह ताला ने सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 53 में इरशाद फरमाया, कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरिहून, कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरिहून, सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 53, हर ग्रोह जो कुछ उसके पास है उसी पर इतरा रहा है, हर ग्रोह जो कुछ उसके पास है उसी पर इतरा रहा है, यानी हर कोई कहे कि हमारे पास हक है, हम ही मुत्तबे सुन्नत हैं, हम ही जन्नत के हकदार हैं, इस तरह के दावे। तो अल्लाह ताला ने अपने मोमिन और मुवहिद बंदों को हिस्बुल्लाह यानी जबकि यानी अल्लाह ताला की जमात, अल्लाह ताला की पार्टी कहा, जबकि काफिरों और मुनाफिकों को हिज़्बुश शैतान यानी शैतान की जमात कहा, समझ में आया? और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की जमात पर चढ़ाई करने वाले पार्टियों जैसे ग़ज़वे अहज़ाब, कुरैश, गतफान, बनू कुरैवा, वो तमाम जो अम्बिया अलैहिस्सलाम के दुश्मनों को अल्लाह ताला ने अहज़ाब कहा, तो बात समझ में आ गई। अल्लाह वालों को अल्लाह ने अल्लाह की पार्टी अल्लाह की जमात कहा, जो लोग मुखालिफीन हैं उनको शैतान की जमात कहा। तो ये हिज्ब का लफ्ज़ इस्तेमाल है कुरान में। अल्लामा शेख रबीअ बिन हादी बिन उमर अल मदखली हफिज़हुल्लाह हिज्बियत से मुतालिक एक सवाल के जवाब में फरमाते हैं कि जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी सुन्नत की मुखालफत करे वो गुमराह पार्टियों में से है। गुमराह पार्टियों की कोई शर्त नहीं है, अल्लाह ताला ने पिछली उम्मतों को और उसी तरह कुरैश और उनके साथ मिलकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजबाज करने वालों को भी अहज़ाब कहा है। अल्लाह ताला ने वो जमाने में कुरैश, गतफान और उस वक्त के जो यहूदी थे बनू कुरैज़ा, सारे लोगों को अल्लाह ताला ने अहज़ाब कहा है और वो कुरान में वो बात उनके खिलाफ इस्तेमाल हुई है। और वहाँ कोई तंजीम कोई पार्टी नहीं थी, जो भी अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ निकले थे अल्लाह ने उनको हिज़्ब कहा था। इसीलिए हिज़्ब ये शर्त नहीं है, अहज़ाब यानी पार्टी ये शर्त नहीं है कि वह मुनव्वम हो, बल्कि अल्लाह की किताब के खिलाफ किसी भी फिक्र के लिए यानी अल्लाह ताला की किताब में जो तरीक़ा है, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीक़ा है,
उसके खिलाफ किसी भी फिक्र के लिए तासुब करना और उसकी बुनियाद पर किसी से दोस्ती या दुश्मनी करना ये तहज़ुब है, पार्टीबाजी है, जत्थेबाजी है। और कोई भी मुनहरिफ फिक्र व नजर नजरिया बनाकर, यानी अल्लाह की किताब और सुन्नत के खिलाफ कोई भी नजरिया या फिक्र बनाकर उसे अपना कर लोगों को इकट्ठा करना, ये पार्टीबाजी है, जत्थेबाजी है, ग्रोहबाजी है, चाहे उसकी कोई तंजीम हो या ना हो। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कोई तंजीम नहीं थी, हाँ अगर उसके लिए तंजीम भी हो तो ये उससे भी ज़्यादा बुरा है, उससे भी ज़्यादा बुरा है और शर है। अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ने वालों को अहज़ाब कहा है। उस ज़माने में कौन कौन लड़े थे? वही कबीले गतफान थे, कबीले कुरैश और बनू कुरैवा, ये सारे लोग थे। भले वो मुनज़्ज़म नहीं थे लेकिन उनकी फ़िक्र, उनकी आइडियालॉजी कुरान व हदीस के ख़िलाफ़ थी, तो अल्लाह ताला ने उनको अहज़ाब कहा और हक़ के खिलाफ वो लोग सारे जमा हो गए थे। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب। سورة غافر آيات نمبر 5। قوم نوح ने और उनके बाद के ग्रोहों ने भी झुठलाया था, नबियों को झुठलाया था, और हम और हर उम्मत ने अपने रसूल को गिरफ्तार कर लेने का इरादा किया। जैसे ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से इरादा हुआ कि गिरफ्तार किए जाएं, कत्ल किए जाएं, अल्लाह ताला ने आसमान पर उठा लिया, वमा कतलूहु वमा सरबूह, अल्लाह ताला ने कहा कि उन्होंने उसको कत्ल नहीं किया, वरा कि शुब्बिह लहुम, उनकी शबीह डाल दी गई और बातिल के जरिए कश बहसियां की ताकि उनसे हक को बिगाड़ दें। हर कौम ने अपने नबी के साथ दुश्मनियां की, तो अल्लाह ताला ने कहा कि हमने उनको पकड़ लिया। कौम लूत, कौम सालेह, कौम हूद, कौम आद, ये सारी कौमें हैं जो अल्लाह ताला ने उनको पकड़ लिया और अल्लाह ताला ने उनको सजा दी। वो जमाने में जो पार्टियां थी आज की तरह वो मुनज़्ज़म पार्टियां नहीं थी, लिहाजा अगर कोई किसी बातिल फिक्र और नजर पर ईमान रखे, किसी ऐसी फिक्र को कोई भी अगर अपनाता है जो कुरान और सही अहादीस के खिलाफ है और उस तासुब को लेकर वो लड़ाई करे और उसी को मोहब्बत और नफरत का मेयार करार दे, उसका दावा यह हो कि जो हमारी पार्टी में हो, जो हमारी जमात में हो, वही हमारे साथ है, जो हमारे साथ ना हो, हमारी पार्टी में ना हो, हमारी पार्टी का रुकन ना हो, वो सही मुसलमान नहीं है, तो वो हिज्ब हैं जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान में किया है। अगर ये चीज़ मुनज़्ज़म तौर पर हो, जैसे हमने कहा कि कोई चीज़ होती है जो मुनज़्ज़म तौर पर होती है, यानी उसकी उसूल और क़वानीन हो, ज़ाबिते हों और उस तरह से उनके सारे उनकी सारी एक रस्मी दफ्तरी कार्रवाई होती हो, तो और भी माल असबाब के ज़रिए से उसे मजबूत किया जाए, तो ये और भी ज़्यादा शर और गुमराही है। तो बात आपके सामने साफ हो रही होगी। तो यहां डॉक्टर इब्राहिम बिन मोहम्मद अब्बास, वो हिजबी, उनके कुछ औसाफ उन्होंने बयान किए हैं कि कौन लोग हिजबी होते हैं जो अलग अलग गुरोह बंदी करते हैं, पार्टियां बनाते हैं। तो उन्होंने कहा कि हिजबियों के यहाँ मुतालिका शख्सियतों की हद से ज़्यादा तावीम होती है, तो ये किसी भी जमात में नहीं होना चाहिए। अगर ये किसी भी जमात में हद से ज़्यादा तावीम होती है तो ये गलत है। चाहे कोई आम अहलुस्सुन्ना वल जमा का मानने वाला ये कहे कि
कि मैं फलां शेख की बात को सबसे ऊपर रखता हूँ। कब तक? जब तक कुरान और हदीस के मुखालिफ ना हो। अगर कुरान और हदीस के मुखालिफ हो तो किसी शेख की बात भी हमारे यहाँ मोहतरम नहीं है। अल्लाह के नबी अल्लाह की बात और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सबसे मुकद्दम है। यहाँ तक कि ये लोग अपने जो जमातों के जो मुअस्सिसीन हैं उनकी इतनी ताज़ीम करते हैं कि कभी बात इस्मत तक पहुँच जाती है। इस्मत यानी उनसे कोई गलती नहीं होगी। जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारे शेख अगर बोले हैं तो गलत नहीं बोल सकते। बोला कि कैसे हो सकता? इस्मत सिर्फ अंबिया के लिए, अंबिया से कोई गलती नहीं हो सकती। ये वैसे ही है जैसे राफिज़ियों ने कहा। राफिज़ियों ने भी बिल्कुल अपने 12 इमामों के ताल्लुक से कहा कि उनके लिए इस्मत है। हम अंबिया के अलावा किसी की इस्मत के हक में नहीं हैं। कहते हैं कि सारे इंसान खता हैं, बशर हैं, उनसे गलतियां होती हैं सिवाय अंबिया के। उनकी सोच और फिक्र, ये जो जितने पार्टीबाजी करते हैं, पार्टी बनाते हैं, जत्थेबाजी करते हैं, ग्रुपबंदी करते हैं, उनकी सोच और फिक्र बहुत तंग और महदूद होती है। महदूद फिक्र की बात करते हैं, एक ही नजरिए पर कायम रहते हैं और दूसरे के राय और नजरिए का एहतराम नहीं करते। बस वो अपनी सुनाते जाते हैं, अपनी मनमाना चाहते हैं, सामने वाले का कुछ सुनते नहीं हैं। चाहे सामने वाला कितनी मुनासिब बात करे, कितनी दुरुस्त बात करे, लेकिन उनको अपनी पड़ी होती है। मैं जो समझा समझा, हमारी जो राय है वो राय है, हमारी जो जमात क्या उसूल है वही है। इसीलिए कहते हैं उनके यहाँ अपनी अपनी पार्टी की गलती का एतराफ और उनसे रुजू बड़ा मुश्किल और नागवार होता है। अगर कोई गलती हो जाए तो हजार कहें लेकिन वो मानने को तैयार नहीं होते कि हमारे मुअस्सिस ने कोई गलती की हो, उसे कोई गलती हुई हो, उस गलती से रुजू हो जाना वो हरगिज़ मानेंगे नहीं। क्योंकि उनका नजरिया ये होता है कि एतराफ़ हक के नतीजे में उनके और उनके पार्टी के सिलसिले में लोगों का एतबार और एतमाद उठ जाएगा। अगर मेरे से कोई गलती हो जाती है और मैं गलती को मान लेता हूँ, गलती को रुजू कर लेता हूँ, तो जाहिर है लोगों पर मेरा एतमाद बढ़ेगा कि घटेगा। लेकिन वो लोग करते हैं कि नहीं नहीं, इससे हमारी पार्टी को बड़ा नुकसान होगा। और आगे चलकर लिखते हैं कि उनके यहाँ उजुब, उजुब कहते हैं खुद पसंदी, यानी हम लोग उर्दू में बोलते हैं मियाँ मिट्ठू बनना, खुद से खुश हो जाते हैं बोल बोल के, हाँ मैंने ये किया, मैंने वो किया, हम लोग ऐसे हैं वैसे हैं, और बड़ा बड़ापन जैसे, बड़कपन जैसे कहते हैं कि हम लोग बहुत ओले ऊंचे मेयार के लोग हैं हम लोग। जैसे लोगों ने एक ज़माने के बाद कहा था फिक्कुल वाक़, उन्होंने क्या बनाया था फिक्कुल वाक़, हम लोग वो उलमा हैं जो फिक्कुल वाक़ पर बात करते हैं, और हमारे अलावा जो लोग हैं वो बस मसाइल बताएंगे, तहारत के मसाइल और औरतों को उनके अपने मसाइल, नमाज के मसाइल, वो लोग फिक्कुल वाक़ पर बात करते नहीं। फिक्कुल वाक़ कोई चीज़ है ही नहीं, कोई चीज़ है ही नहीं, ये लोगों ने अपने से बना लिया है। खुदनुमाई है यानी अपने आप को एक्सपोज करना, और नफ्स की बरतरी पाई जाती है। ऐसे लोगों के बारे में हमने सुना कि ये लोग कोई ऐसी अनहोनी बात कहेंगे जो हम लोग नहीं करते हैं, कोई नई बात लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, या जो लोग मुखालिफेन हैं उनसे खामखा की जंग मोल लेंगे ताकि लोगों को मालूम हो कि अरे ये दाफे सुन्नत हैं, ये बड़ा अच्छा काम करते हैं और ये लोगों को मुंहतोड़ जवाब देते हैं। लेकिन चंद दिन के बाद फिर मालूम होता है कि असल में ये भी उसी थैली के चट्टे बट्टे हैं। बेइज्जती कहते हैं, और उसके बिलमुकाबिल नाहक और दूसरों की नाकदरी, बेइज्जती तहकीर और उनके आरा की तौहीन पाई जाती है। सामने वाले की किसी बात को ये लोग नहीं सुनेंगे, किसी बात को ये लोग नहीं मानेंगे। तो कहते हैं क्योंकि उनका मेयार महज अपनी और अपनी पार्टी की मुआफ़क़त हुआ करती है, तो
ये कुछ बातें थीं जो इन्होंने इस ताल्लुक से कहा कि जो लोग हिज्बी होते हैं क्या क्या चीज़ें उनके अंदर पाई जाती हैं, वो सारी बातें कहा। और भी कुछ बातें हैं, इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम सुनकर इसको मुकम्मल करके बात को आगे बढ़ाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको नेकी की तरफ गामजन रखे और मुत्तबे अहले सुन्नह वल जमा में से हम तमाम को शामिल फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।